क्या होगा दोस्तों अगर 500 रुपए वाला हेलमेट इस ट्रक के नीचे लगा दिया जाए। तो दोस्तों देखते हैं 500 रुपए वाला हेलमेट टूटेगा कि नहीं टूटेगा। इस एक्सपेरिमेंट को इंडियन हैकर ने किया है। दोस्तों वीडियो को पूरा क्रेडिट जाता है उन्हें। दोस्तों देख सकते हो 500 रुपए वाला हेलमेट पूरा कचरा बन चुका है। दोस्तों अब रखते हैं 800 रुपए वाला हेलमेट। दोस्तों देखते हैं 800 रुपए वाला हेलमेट टूटेगा कि नहीं टूटेगा। दोस्तों देख सकते हो एक बार स्लिप होकर हेलमेट चला गया। दोस्तों अब करते हैं 1500 रुपए वाला। दोस्तों देखते हैं ये टूटेगा या नहीं टूटेगा। दोस्तों देख सकते हो एक ही बार में यार टूट गया है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नया हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब